हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका गेट इट क्लियर चैनल पे। जैसे कि आपको पता है कि आज जो थी वो 817 की हेयरिंग थी। तो फ्रेंड्स, अंदर क्या आर्गूमेंट्स हुआ है इसका तो हमें ज़्यादा कुछ पता नहीं चला है, बट हमें इतना ज़रूर पता चला है कि जो नेक्स्ट डेट है हेयरिंग की वो 15/9/2021 की हमें दी गई है। फ्रेंड्स, इस बार भी हमें निराशा ही हाथ में लगी है। हमें तारीख पे तारीख ही मिली जा रही है। देखते हैं हमारा सितंबर मंथ जो है वो ऐसे ही कोर्ट में निकल जाता है कि एंड ऑफ द सितंबर हमें कोई एक रिजल्ट अच्छा सा देखने को मिलता है। फ्रेंड्स, आपने अपनी प्रिपरेशन जो है वो नहीं रोकनी है, क्योंकि आपने आपका अपकमिंग एग्ज़ाम भी आपके लिए एक मौका है। आप उसमें भी अपना बेस्ट दीजिए, क्योंकि अगर इन केस आपका 817 में भी हो जाता है और उसमें भी हो जाता है तो आपके पास बेस्ट चॉइस जो होगी उसमें से आप सेलेक्ट कर सकते हैं कि आपको किस में जाना है आगे। फ्रेंड्स, गेट इट क्लियर जो है वो आपको पता है कि कंप्यूटर से रिलेटेड आपको सी के बहुत ही अच्छे ट्यूटोरियल जो है वो दे रहा है, तो आप उनको देखिए। मैं बोलती हूँ 110% जो है वो आपका JOAIT का जो आपका सी का सेक्शन है वो आप उसको अच्छे से अटेम्प्ट कर पाओगे और एक मेरिट में अपना जो है रोल नंबर आप बना लोगे और आप फाइनल सिलेक्शन भी ले सकते हो। तो फ्रेंड्स, आपने गेट इट क्लियर चैनल को लाइक करना है, शेयर करना है और सब्सक्राइब करना है। दोस्तों, हम टेलीग्राम और फेसबुक पर भी अवेलेबल हैं, आप वहाँ पर भी हमें फॉलो कर सकते हैं। तो हैव अ गुड डे फ्रेंड्स एंड नेवर लूज होप। बाय।